बच्चों, इस प्रियांशु के हाथ में एक पेपर है। पेपर पे एक पक्षी का नाम लिखा हुआ है। किसका नाम लिखा हुआ है? पक्षी का नाम। तो आप लोगों को बताना है पक्षियों के नाम जो हवा में उड़ते हैं। कौन पक्षी कौन होते हैं? हवा में उड़ते हैं ना। तो स्टार्ट करें, चलो भाई बताओ। बाज, कबूतर, मोर, चील, चिड़िया, तोता, कौवा, चील, मैना। वेरी गुड। अच्छा बच्चों, किसने सही बताया? राधिका ने। क्लैप करेंगे।